अस्सलाम वालेकुम, जैसा कि व्लॉग्स में खुशामदीद। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज ही मैंने फ्रिज क्लीन करना था, फ्रिज की मैंने डीप क्लीनिंग करनी थी। तो मैंने कहा चलो यार आप लोगों के साथ भी एक व्लॉग शेयर करते हैं, एक वीडियो शेयर करते हैं। और फ्रिज की हालत आप देख सकते हैं, मैंने लगभग रमज़ान में कोई साफ़ किया था, ईद से कुछ टाइम पहले। तो उसके बाद तबीयत कुछ नासाज थी, तो मैं इसकी क्लीनिंग नहीं कर पाई थी। तो इसको मैंने बंद कर दिया था सुबह ही जब मैं उठी थी नाश्ते के टाइम पे। तकरीबन पौना घंटा हो गया होगा कि मैंने इसको बंद कर दिया। अच्छा, स्क्रैपर की मदद से इसकी बर्फ़ बढ़िया इजीली जो है ना वो नीचे आ रही थी, तो बर्फ़ सारी उतर चुकी है। अब मैं एक परात लूँगी और एक्स्ट्रा जो बर्फ़ है वो मैं सारी की सारी निकाल लूँगी, क्योंकि अंदर ये रही तो ये पानी बनती रहेगी और इससे गंद बनता रहेगा। तो इसको हमने निकाल लेना है। इसके नीचे जो शीट लगाई हुई थी मैंने, वो शीट को भी मैं निकाल लूँगी एंड बर्फ़ को भी मैं निकाल लूँगी बाहर व बस। तो बर्फ़ को भी मैंने बाहर निकाल लेना है परात से, ले परात की मदद से सारी बर्फ़ निकाल के हम इसको डिस्कार्ड कर देंगे, क्योंकि आपको पता है ये तो किसी काम की नहीं होती, ये सारी की सारी फ़जूल होती है। तो स्क्रैपर की मदद से आप कोशिश करें कर लें। कुछ लोग जो होते हैं ना गर्म पानी करके फ्रिज को साफ़ करते हैं, लाइक फ्रीज़र को साफ़ करते हैं। कुछ कहते हैं कि नहीं यार इस तरीके से ख़राब होता है। हर किसी की अपनी अपनी लॉजिक, हर किसी का अपना अपना काम करने का तरीका। तो ये जो कपड़ा मैंने आपको दिखाया हुआ है, ये मैंने स्पेसिफिक फ्रिज साफ़ करने के लिए रखा हुआ है। मैं इस कपड़े के साथ और कोई भी काम नहीं करती। मैं इस कपड़े के साथ सिर्फ और सिर्फ फ्रिज साफ़ करती हूँ, क्योंकि फ्रिज में हम खाने पीने के अशिया रखते हैं, खाने पीने की चीज़ें रखते हैं, तो इसलिए कपड़ा भी स्पेसिफिक फ्रिज के लिए अलग होना चाहिए। आप चाहें तो कोई पुराना सा भी ले सकते हैं। मैंने ये जो है ना बाज़ार से न्यू लिया था, जो डस्टिंग के लिए कपड़े को होते हैं या मल्टीपर्पज़ यूज़ेस के लिए होते हैं, मैंने वो लिया और उसमें से एक निकाल कर मैंने स्पेसिफिक फ्रिज के लिए रख दिया। अच्छा, इसके साथ में एक और अपना दुपट्टा था मेरा, वो मैं यूज़ करती हूँ, उसको मैं ड्राई करने के लिए यूज़ करती हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा फोमी टाइप का, ये थोड़ा सा इसकी लाइंस जो होती है ना वो रह जाती है। अच्छा, खाली हम जो है ना बर्फ़ वगैरह सारी मैं साफ़ कर लूँगी, और जो भी था चीज़ें वगैरह वो सारी की सारी मैं निकालूँगी। अच्छा, ये साइड जो है ना कुछ इतनी ज़्यादा गंदी नहीं थी, खासी हल्की फुल्की थी थोड़ी बहुत, क्योंकि मैंने इनके अंदर इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं रखती, क्योंकि फ्रिज के डोर में चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको जो बाउल दिखा रही हूँ, उसमें मैंने सरफ, सिरका और मीठा सोडा ऐड किया, तो उसको मिक्स करके मैं उसमें डिप करके इसकी जो है ना क्लीनिंग मैं करूँगी इसके साथ, क्योंकि इसके साथ सिरका और जो मीठा सोडा उससे जम्स ख़त्म होते हैं, मक्खियाँ नहीं आती। खैर फ्रिज में तो बस मक्खियाँ नहीं आती, खैर जम्स ख़त्म होते हैं और एक स्मेल फ्री होता है, स्मेल नहीं आती। और सरफ मैं वैसे खुशबू के लिए ऐड कर लेती हूँ और क्लीनिंग पर्पज़ के लिए मैं ऐड कर लेती हूँ। आप चाहें तो सरफ की जगह डिश वॉश लिक्विड भी यूज़ कर सकते हैं। तो सरफ वाला जो कपड़ा है वो सारी साइड्स पे इनके अंदर भी मैं मारूँगी। अच्छा, मैं आपको बता रही थी कि फ्रिज के डोर में चीज़ें ज़्यादा नहीं रखनी चाहिए, उससे फ्रिज का डोर जल्दी ख़राब और जिसको जंग लग जाता है वो टूट जाता है। तो ये दुपट्टा था मेरा, उसको मैंने कट करके रख दिया। अच्छा, सरफ वाला कपड़ा मैंने मारा। अच्छा, ये वाला जो है ना ड्राई कपड़े की मदद से मैं इसकी मैं जो है ना इसको ड्राई कर लूँगी। सरफ वाला और सिरके वाला जो पानी था मैं इसकी मदद से ड्राई कर लूँगी। पहले मैंने ड्राई कपड़ा मारा, फिर सरफ वाले और सिरके वाले पानी में जो है ना डिप करके मारा, और अब मैं ऊपर से ड्राई कपड़ा लेके इस सबको मैं ड्राई कर लूँगी। तो यहाँ पे जी फ्रीज़र मेरा तकरीबन जो है ना साफ़ हो जाएगा। और इसी तरह से जो इसका जो डोर है, उसकी जो साइड्स पॉकेट हैं, उन सबको भी हमने अच्छे तरीके से क्लीन जो है ना वो बस कर लेना है। तो नेक्स्ट बारी आएगी जी फ्रिज की निचली साइड ही। अच्छा, इसकी हालत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हुई थी, क्योंकि नीचे हम चीज़ें ज़्यादा रखते हैं। अच्छा, बच्चों को हम जितना भी काम में लगा रहे हैं, जब हम इस तरह के काम करने लगते हैं तो बच्चे ने ज़रूर आना होता है। अभी मैं इन साहब जी को कार्टून लगा के देख के आई थी, बट इसने कहा कि मेरी माँ क्या करी है, मैं ज़रा जाके देख के आऊँ। तो क्योंकि बच्चों को ऐसी चीज़ें पता नहीं क्यों अट्रैक्ट करती हैं, उन्होंने इन चीज़ों के अंदर ज़रूर घुसना होता है। कि आपके बच्चे भी ऐसा करते हैं? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर दीजिएगा, ज़रूर बताइएगा जी। अच्छा, फ्रिज की साइड को मैं उसी पानी से सरफ और सिरका वाला और मीठे सोडे का जो मैंने एक क्लींज़र बनाया, उस क्लींज़र में डिप करके मैं इसको कर लूँगी। तो यहाँ पे जी मेरा बेटा कुछ दिखाना चाहा था, पता नहीं क्या व्लॉग बनाना चाह रहा था, मोबाइल का कवर लेके दिखा रहा था। तो साथ साथ मुझे थोड़ा सा एंटरटेन भी कर रहा था। तो यहाँ पे जी मैं सारी साइड्स वगैरह उन सबको मैं क्लीन करूँगी बहुत अच्छी तरीके से। इसकी साइड्स, इसके नीचे, ऊपर से सब का सब मैं साफ़ करूँगी। अच्छा, जो साइड डोर है ना, वैसे तो मैं इन सब तीनों जो है ना इनकी पॉकेट को उतार के साफ़ करती हूँ, लेकिन आज मैंने इनको उतारा नहीं है, क्योंकि कुछ खासी गंदी मुझे नहीं लग रही थी। तो ये पहले अब फ्रिज क्लीन हो चुका है, गीले कपड़े से भी, ड्राई कपड़े से भी। दैन इसकी जो सारी शेल्फ़ है वो मैं लगा दूँगी इसके ऊपर। तो पहले मैंने जो है ना अच्छा, जो सब्ज़ी वाला बॉक्स है वो मैंने आपको नहीं दिखाया, क्योंकि वो मैंने एक दिन पहले वॉश किया था, क्योंकि टमाटर थे, तो टमाटर के पानी की जैसे स्मेल आई थी, तो मैंने उसको एक दिन पहले ही वॉश किया था, तो वो ऑलरेडी वॉश था, इसलिए मैंने उसको क्लीन या वॉश नहीं किया था। अच्छा जी, इसकी जो जालियाँ हैं ना, सारी शेल्फ्स हैं,
इनको मैंने साबुन वाले पानी से साबुन सिरका डाल के वॉश करके रखा था प्रॉपर, जिसको वॉश कहते हैं। मैंने उस तरीके से इनको वॉश किया था और अब ये बिल्कुल ड्राई हो चुकी थी। जब मैंने फ्रिज बंद करके सारी चीज़ें निकाली हैं तो तभी मैंने इनको वॉश करके ड्राई होने के लिए रख दिया था, क्योंकि इनके ऊपर मैंने एक शीट्स भी चढ़ाई हुई हैं, जो फ्रिज वाली पतली सी शीट्स होती हैं, इनके ऊपर मैंने शीट लगाई हुई है टेप की मदद से। तो अभी मैं आपको नेक्स्ट प्रोडक्ट में दिखाती हूँ कि जो है ना बड़ी बारीक सी पतली सी शीट है जो मैंने इसके ऊपर जो है ना लगाई हुई है। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि वाली शीट नहीं लगानी चाहिए, इससे कूलिंग नहीं होती, तो ये सब झूठ है जी। ये देखिए, ये मैंने पतली सी शीट लगाई हुई है। अच्छा, बात कहती कूलिंग की तो लोग कहते हैं कूलिंग नहीं होती। 1 ईयर हो गया मैंने ये शीट लगाई हुई है कूलिंग का, कभी भी जून जुलाई अगस्त में कभी भी कोई मसला पेश नहीं आया मुझे कूलिंग वाला। तो यहाँ पे जी सारी की सारी शेल्फ मैंने इसकी लगा दी हैं और फ्रिज जो है ना माशाल्लाह से इसकी डीप क्लीनिंग हो चुकी है। अब ईद से पहले जो है ना बस एक दफ़ा सिंपल कपड़े से वॉश करना पड़ेगा, इतनी ज़्यादा इसकी डीप क्लीनिंग मुझे नहीं करनी पड़ेगी। अच्छा, अंदर से तो क्लीन हो चुका है, अब बाहर से ग्लास डोर साफ़ करने की बारी आती है, क्योंकि बाहर से भी इसका साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। ग्लास डोर जो फ्रिज है उनको तो मैं कहती हूँ दिन में 2 दफ़ा भी आप साफ़ करें तो वो भी बहुत ज़्यादा कम है। अच्छा, फ्रिज के दरवाजे के ऊपर वाली जगह है, इसको भी हमने बिल्कुल निगलेक्ट नहीं करना, इसको भी हमने बड़े अच्छे तरीके से नीट करना। अच्छा, वही कपड़ा जो वाइट वाला मैंने स्पेसिफिक फ्रिज के रखा हुआ वो गीले कपड़ा को मैं मारूंगी और देन ऊपर से मैं जो है ना एक लॉन के कपड़े से साफ़ करूँगी, क्योंकि ये थोड़ा सा कपड़ा जो है ना फोमी टाइप का और इससे ग्लास डोर के ऊपर सारी लाइन और सारी स्क्रैचेस से पड़ जाते, तो बड़े अच्छे तरीके से मैंने लगे है, तो इसको भी साफ़ कर देना। तो यहाँ पे जी फ्रिज मेरा माशाल्लाह से साफ़ हो गया। वीडियो अच्छी लग रही हो तो आपने इसको लाइक करना है, इसको शेयर करना है, चैनल पर नया है तो आपने इसको सब्सक्राइब लाजमी करना है जी। फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर किया करें। तो ये देखिए जी फ्रिज माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त क्लीन हो चुका है, बाहर से देख सकते हो और अभी मैं आपको अंदर से भी दिखाती हूँ। टनटना मेरा फ्रिज देख लीजिए माशाल्लाह से क्लीन हो गया। वीडियो को अच्छा भी बस आपने लाइक ज़रूर करते जाना है जाते जाते। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।